नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिमाचल लर्नर्स हब में। डेट है आज की 17 फरवरी और ये रही आज की एक न्यू नोटिफिकेशन। तो ये नोटिफिकेशन आई है पोस्ट कोड 817 के रिलेटेड। यहाँ पे देख लेते हैं, लिखा गया है सबसे पहले, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट फॉर द पोस्ट ऑफ JAIT रिक्वेस्ट फॉर चेंज ऑफ द डेट ऑफ किल टेस्ट हैज़ बीन एक्सेप्टेड बाय द कंपनी। यहाँ पे बच्चों के टाइपिंग टेस्ट थे, फरवरी में थे, कईयों के पहले थे, तो वो किसी रीज़न की वजह से वो टाइपिंग टेस्ट अटेंड नहीं कर पाए थे और उन्होंने मेल डाली थी उस रीज़न के रिगार्डिंग। तो उनका जो है न्यू शेड्यूल जारी कर दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हो आप, ये 12 बच्चे थे जिनका टाइपिंग टेस्ट जो कि ड्यू टू सम रीज़न नहीं अटेंड कर पाए थे, तो उनके टाइपिंग टेस्ट का न्यू शेड्यूल आ गया है। वन बाय वन यहाँ पे देखिए हम, तो सबसे पहले है कविता शर्मा, उनका होगा 24 फरवरी को। देन हिमानी शर्मा का भी 24 फरवरी को है। प्रवीण कुमार है, उनका भी 24 फरवरी को है। वैशाली ठाकुर है, 22 फरवरी है। शिवानी शर्मा है, शालिनी है, पलक गुप्ता, इंदर सिंह, अजय प्राशर, कन्वर सिंह, राकेश कुमार, गोपाल सिंह। तो ये रही उन सभी बच्चों की लिस्ट। यहाँ पे आप देख सकते हो इन सभी का टाइपिंग टेस्ट 22 और 24 फरवरी को होगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक द वीडियो।